एक समय की बात है। एक हरे घने जंगल के बीचों बीच एक सुंदर सी तितली रहती थी, जिसका नाम झिलमिल तितली था। रंगीले को रंग बिरंगे फूलों से बहुत प्यार था। उसके पंखों की सुंदरता और रंगीनता देखकर हर कोई मंत्रमुग्ध हो जाता था। वह बहुत ही सुंदर तितली थी जिसे हर कोई देखता ही रह जाता था। रोज सुबह होते ही झिलमिल तितली उड़ान भरती और जंगल के अलग अलग हिस्सों में घूमती रहती। वह नए नए फूलों पर बैठकर उनका रसपान करती और अपनी नन्ही टांगों से परागकणों को इधर उधर ले जाती। एक दिन जब झिलमिल एक बहुत ही खूबसूरत गुलाबी फूल पर बैठी थी, उसने सुना कि उसके पास कोई मधुर स्वर में गाना गा रहा है। उसने इधर उधर देखा तो पाया कि एक छोटा सा भंवरा बड़े ही आनंद से गाना गा रहा था। झिलमिल तितली ने उससे पूछा, तुम इतना अच्छा गाना कैसे गा लेते हो? तुम्हारे गीत से तो फूल भी मुस्कुरा रहे हैं। भांवरे ने मुस्कुराते हुए कहा, झिलमिल तितली, ये तो प्रकृति का उपहार है। जब मैं इन सुगंधित फूलों के बीच होता हूँ, तो अपने आप ही मेरे मन में संगीत बजने लगता है। झिलमिल को भांवरे की बात सुनकर बहुत अच्छा लगा। उसने सोचा, क्यों न हम दोनों मिलकर इस जंगल में एक संगीत का आयोजन करें, जिसमें सभी जीव जंतु भाग लें। अगले ही दिन झिलमिल तितली और भांवरे ने मिलकर जंगल में एक बड़े संगीत समारोह का आयोजन किया। उसने जंगल के हर कोने में उड़कर सबको निमंत्रण दिया। सभी जीव जंतु ने बड़े उत्साह के साथ आयोजन में भाग लिया। समारोह के दिन जंगल के हर कोने से जीव जंतु वहां इकट्ठा हुए। पेड़ों पर पक्षी चहचहा रहे थे, जमीन पर चींटियां अपनी पंक्तियों में नाच रही थी और हवा में तितलियां अपने पंख फैलाए घूम रही थी। भांवरे ने अपना गीत गाना शुरू किया और झिलमिल ने उसकी धुन पर नृत्य करना शुरू कर दिया। उनकी अद्भुत प्रस्तुति देखकर सभी जीव जंतु आनंद ले रहे थे। अचानक एक बड़ा सा मोर वहां आया और उसने अपनी पंखों को फैलाकर रंगीन नृत्य करना शुरू कर दिया। उसके नृत्य ने समारोह में चार चांद लगा दिए। सभी जीव जंतु तालियों की गड़गड़ाहट से उत्साह बढ़ा रहे थे। समारोह के अंत में जंगल के राजा शेर सिंह ने झिलमिल और भांवरे की प्रशंसा की और कहा, तुम दोनों ने इस जंगल को एकता और प्रेम का संदेश दिया है। इस तरह झिलमिल तितली और भांवरे ने अपने संगीत और दोस्ती के माध्यम से जंगल में खुशियों का माहौल बना दिया।